देखिए दोस्तों, यह हमारी साइड का स्लैब वर्क। यहाँ हर स्टेप बहुत ध्यान से करना पड़ता है, क्योंकि एक छोटी सी गलती भी पूरी स्ट्रक्चर पर असर डाल सकती है। अभी हम शटरिंग और लेवल चेक कर रहे हैं ताकि स्लैब प्रॉपर्ली स्ट्रॉन्ग बने। कंस्ट्रक्शन में काम बाहर से आसान लगता है, लेकिन असल में बहुत मेहनत और एक्सपीरियंस लगता है। हर रॉड, हर प्लेट और हर मेजरमेंट एक स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग का नींव होती है। हम यहाँ क्वालिटी पर कंप्रोमाइज़ नहीं करते, क्योंकि सेफ्टी सबसे पहले है। यही मेहनत और सही काम कल एक मजबूत घर बनाता है। अगर आपको ऐसा रील साइड वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें।